अभी दीपावली था जिसकी वजह से घर में हुई थी सफाई। सफाई करने से ऐसे बहुत सारी लाइटें हमारे घर में निकली। फिर मैंने सोचा क्यों ना इसे और यूज़ किया जाए। तो मैंने सिंपल सा इसका किया अनबॉक्सिंग। अनबॉक्सिंग करने से मैंने एक चिमटे की मदद से सभी को करना चेक करना स्टार्ट कर दिया। फिर मैंने देखा कि एक लाइट की वजह से जो फेज हो चुकी थी उसकी वजह से सभी लाइट ख़राब हो चुकी थी। फिर उसे जैसे ही मैंने उसे टच किया तो लाइट होना ग्लो होना स्टार्ट हो चुकी। मैंने उसे सीधा सोल्डिंग आयरन से मदद से उसे शॉर्ट कर दिया और शॉर्ट करने से आप भी देख सकते हो ग्लो होना स्टार्ट हो चुका है। तो सिंपल सा आप भी ऐसे करके आप अपने लाइट को ठीक कर सकते हो और आपके घर के थोड़े बहुत खर्चे को आप बचा सकते हो। तो मिलते हैं ऐसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।